तो फ्रेंड्स ये सेट में चार्जिंग का प्रॉब्लम हो गया है। चार्ज नहीं ले रहा है, आप देख सकते हैं चार्ज में लगाए हैं लेकिन चार्ज नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम को हम इस वीडियो में आपको सॉल्व करके दिखाएंगे। कैसे सॉल्व करते हैं स्टेप बाय स्टेप देखिए, तभी ये पूरा जानकारी आपको मिलेगा। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको दिखाते हैं इस वीडियो। तो हम चार्ज में लगाए हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सेट चार्ज होने लगा है। तो फ्रेंड्स यहाँ तक अगर वीडियो को देखें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए।